तपते रेगिस्तान में पड़ा एक लाल सेब धीरे धीरे रेत में धंस रहा था। तभी दूर से बत्तख के कदमों की चरमराहट सुनाई दी। वह करीब आई, लेकिन जैसे ही उसने सेब को छूना चाहा, रेत अचानक कांपने लगी। बत्तख घबरा गई, मानो कुछ नीचे छिपा हो। सेब फुसफुसाया, मुझे यहां फेंका नहीं गया, मुझे यहां लाया गया है। तभी रेत फटकर नीचे से रहस्यमयी चमक निकली। बत्तख ने हिम्मत जुटाई और सेब को पकड़कर छलांग लगाई। उनके पीछे रेत बंद हो गई, जैसे कोई राज हमेशा के लिए दफन कर दिया गया हो।